Good morning kids, welcome back to our web classes. Kids, today is your English class and today we are doing some words sound of vowel U. So are you ready with me? Fine. Take your reading book, Smart Learner Reader. Yes? Open your book, page number 3030. Yes? तो हम कौन से वर्ड रीड करने वाले हैं बेटा? साउंड ऑफ वॉवल यू. जो हमारा यू का फोनिक साउंड होता है बेटा, क्या होता है? मैम ने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था ना, अ. यस, अ. अब हम ये 2 लाइन्स रीड करना सीखेंगे. यस, 2 लेटर को ब्लेंड करना है. अ, ग, अग. जो यू का फोनिक साउंड होता है अ, जी का ग, अब अ, ग, अग. यस, अब हम 3 लेटर वर्ड्स कैसे रीड करते हैं वो देखते हैं. यस, तो हम अग से रिलेटेड वर्ड्स अभी रीड करेंगे. ब, अग, बग. ब, अग, बग. ह, अग, हग. ज, अग, जग. म, अग, मग. र, अग, रग. ट, अग, टग. Yes? One more time. A, g, ag. B, ag, bug. H, ag, hug. J, ag, jug. M, ag, mug. R, ag, rug. T, ag, tug. Yes? I hope कि आपने प्रॉपर रीड किया होगा बेटा. यस, अब नेक्स्ट लाइन हमारी यू सेज अ. यू का फोनिक साउंड अ और एम का अ, अम. अ, अम. तो 3 लेटर वर्ड्स रीड करते हैं बेटा. ब, अम, बम. ग, अम, गम. ह, अम, हम. अम, मम. स, अम, सम. य, अम, यम. यस, वन मोर टाइम. अ, अम. अ, अम. ब, अम, बम. ग, अम, गम. ह, अम, हम. अम, मम. स, अम, सम. य, अम, यम. यस किड्स, तो अब इन 2 लाइन्स को एक बार और रिवाइज कर लेते हैं एक साथ. यस, अ, ग, अग. ब, अग, बग. ह, अग, हग. ज, अग, जग. म, अग, मग. र, अग, रग. ट, अग, टग. ब, अम, बम. अब चेंज क्यों हुआ है? क्योंकि हमने ये 2 लेटर चेंज कर दिए. यहाँ चेंज थे, अग की साउंड थी और यहाँ कौन सी साउंड है? अ, अम. तो अब इनकी साउंड चेंज हो जाएगी. ब, अम, बम. ग, अम, गम. ह, अम, हम. म, अम, मम. स, अम, सम. य, अम, यम. तो बेटा आपने देखा और आपने सीखा भी. यस, सीखा भी कि
कि मैम ने फोनिक साउंड के थ्रू कितना इजी रीड कराया है आपको। यस, तो आप इस इजी मेथड के साथ ही इन 2 लाइंस को रीड करेंगे, अपना वीडियो बनाएंगे और मैम को सेंड करेंगे। ओके, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।